आखिर हम छींक को रोक क्यों नहीं पाते? चलिए समझते हैं इस वीडियो में। छींक एक रिफ्लेक्स है, मतलब शरीर की वो क्रिया जो अपने आप हो जाती है। जब धूल, खुशबू, धुआं या कोई कण हमारे नाक के अंदर पहुंचते हैं तो नाक का सेंसर तुरंत दिमाग को सिग्नल भेजता है, इसे बाहर निकालो। दिमाग फिर शरीर को हाई लेवल कमांड देता है। फेफड़े हवा को तेजी से भरते हैं, छाती की मांसपेशियां सिकुड़ती है और छींक आती है। नाक और मुंह से हवा बहुत तेज स्पीड से बाहर निकलती है। इस पूरी प्रक्रिया पर हमारा कोई कंट्रोल नहीं होता, इसीलिए छींक को रोक पाना लगभग नामुमकिन है। और हाँ, छींक को रोकना सेहत के लिए नुकसानदायक भी हो सकता है। इससे कान, आँख या गले पर दबाव बढ़ जाता है। तो अगली बार छींक आए तो रोकना मत, बस रुमाल का इस्तेमाल कीजिए।